तो दोस्तों अभी हम लोग आए थे अशोका वाटरफॉल में। अशोका वाटरफॉल का व्यू आपको मैं पीछे से बताता हूँ। ये देखिए, ये है अशोका वाटरफॉल, जो कि अभी यहाँ पर बंद कर दिया गया है। अंदर जाने की एंट्री अभी बिल्कुल नहीं है, तो जिसके वजह से काफ़ी लोग अभी आए हैं और ऐसे ही वापस जा रहे हैं। तो ये देख सकते हो आप, मेरे पीछे काफ़ी लोग मौजूद हैं जो अशोका वाटरफॉल्स के लिए आए थे, बट अभी यहाँ पर एंट्री ना होने के कारण ये लोग अभी वापस जा रहे हैं। तो अशोका वाटरफॉल्स ये रहा, मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, ज़्यादा वो फ्लो भी नहीं है पानी का और ना बरसात भी नहीं हो रही है यहाँ पर, लेकिन फिर भी जाने के लिए मना किया गया है और गेट अभी ओपन नहीं है, क्लोज्ड है। तो जो लोग आने का प्लान कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल नहीं आए।